एक लड़का रात को चुपके से किचन में गया, फ्रिज खोला और केक खाने लगा। तभी पीछे से आवाज आई, तुम डाइट पर हो ना? लड़का डर गया, धीरे धीरे पीछे मुड़ा। कोई नहीं था। उसने खुद को समझाया, शायद मेरा वहम है, और फिर से केक खाने लगा। फिर वही आवाज आई, तीसरा पीस भी खा ले, पूरा ही खत्म कर दे। अब वो डर के मारे पसीने पसीने हो गया। कांपती आवाज में बोला, कौन है? तभी लाइट ऑन हुई और सामने उसकी माँ खड़ी थी। माँ बोली, डर क्यों रहा है, मैं ही हूँ। और हाँ, डाइट कल से शुरू करना।